वन प्लस नोट CE2 लाइट 5G। तो ये अभी ऑन हुआ है, ये ऑन कंडीशन पे ही मेरे पास आया था। इसका प्रॉब्लम था साउंड नहीं बज रहा था। तो इसमें काम किया और काम करना और मौत को छू के फिर वापस आना एक ही बात हुआ है। इसका मतलब मैं समझा देता हूँ। मतलब दूसरे किसी ने काम किया था और उसका काम का नतीजा मेरा भुगतना पड़ा। तो मैं माइक्रोस्कोप से दिखाता हूँ। देखिए इस बोर्ड का लेयर का हालत देखिए, कुछ इस तरह आया था मेरे पास। इधर देखिए कुछ इस तरह आया था। तो ये खाली आंखों से नज़र नहीं आएगा, मैं ये माइक्रोस्कोप से शो करवाता हूँ। तो एक मिनट देखिए, थर्ड लेयर फोर्थ लेयर तक मैंने जंपर किया। ये पहली बार तो डेड हो गया था, बाद में मोबाइल ऑन हुआ। देखिए बाद में मोबाइल ऑन हुआ, ऑन होने का बाद फिर प्रॉब्लम आ रहा था, डिस्प्ले नहीं आ रहा है। ये देखिए हालत, कितना जंपर किया, नीचे से भी बहुत लेयर जंपर किया। तो भाई काम अगर अच्छा से करो, मतलब ऐसा काम मत क्या करो। इसीलिए मैं ज्यादातर चरखानी मदरबोर्ड हाथ पे नहीं लेता हूँ। तो देखा इसमें बहुत मतलब टाइम 2 से 2.5 घंटा लगा है इसमें हर एक चीज नोटिस करके, ऑडियो से लेके सभी का प्रॉब्लम सॉल्व करने में।